हाय फ्रेंड, गाड़ी आज हमारे पास मारुति सुजुकी इको पेट्रोल सीएनजी कंपनी फिटेड। गाड़ी में कस्टमर कंप्लेन है कि चेक लाइट आ रहे हैं और गाड़ी पूरी वाइब्रेट हो रही और पिकअप भी नहीं है गाड़ी में। तो इंजन को एक बार स्टार्ट करता हूँ मैं। इग्निशन ऑन रखा है, यहाँ पे चेक इंजन लाइट आ रहा है और गाड़ी पूरी वाइब्रेट हो रही है। यहाँ पे अभी थोड़ी देर में वो प्रॉब्लम देगा, पूरी गाड़ी वाइब्रेट होने लगती है। यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे देख सकते हो गाड़ी किस तरीके का हरकत कर रही है। पूरा इंजन वाइब्रेट हो रहा है। ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि गाड़ी में प्रॉब्लम है, इसकी वजह से आ रहा है। चेक इंजन लाइट भी है, तो एक बार गाड़ी को स्कैनिंग कर लेता हूँ मैं और देखते क्या प्रॉब्लम है। स्कैनर लगा के ले लिया है और अभी गाड़ी को स्कैनिंग कर लेते हैं। इको में जाके सिलेक्ट करेंगे इंजन कंट्रोल। यहाँ पे फॉल्ट कोड आ रहा है, मैनिफोल्ड, एब्सोल्यूट प्रेशर, बार प्रेशर हाई। इसको एक बार क्लियर करेंगे। क्लियर सक्सेसफुल, रीड फॉल्ट कोड, नो ट्रबल कोड। इंजन स्टार्ट करेंगे, वापस से रीड करेंगे फॉल्ट कोड। यहाँ पे वापस से पेंडिंग में आ गए। तो जो इसका प्रॉब्लम है, जो सेंसर का दिखा रहा है वो ये मैनिफोल्ड सेंसर का है। यहाँ पे जो ये मैप सेंसर है इसका दिखा रहा है। तो इसमें कई बार क्या होता है, कोई टोटल बॉडी खोलता है, इसका भी क्लीन हुआ है तो ये सॉकेट नीचे लग जाता है, नीचे का सॉकेट ऊपर लग जाता है। ऐसा होता है कई बारी, लेकिन ऐसे इस पर कुछ इशू नहीं है। तो सॉकेट प्रॉपर है। तो सॉकेट में वोल्टेज चेक करेंगे। गाड़ी देख सकते हो कैसे कर रही है। सॉकेट में वोल्टेज चेक करेंगे, वोल्टेज ओके रहेगा तो सेंसर डाल के देखेंगे। इसमें वोल्टेज चेक कर लेता हूँ। तो इसका 5 वोल्ट मेन चेक करेंगे सबसे पहले। एक बार मैंने ग्राउंड में लगाया हुआ है, ये वाला ग्राउंड ब्लैक में लगाओ, ब्लैक वाला एक बार ग्राउंड में लगा दिया है। और अब इसमें 5 वोल्ट मेन चेक करेंगे आ रहा है क्या। इग्निशन ऑन रखा है मैंने। तो यहाँ पे 5 वोल्ट मेन आ रहा है। और दूसरा ग्राउंड चेक करेंगे। इसमें ग्राउंड आ रहेगा, मेन में लगाओ। मेन में लगाया, ग्राउंड भी 12 वोल्ट आ रहा है। यहाँ पे मैंने वायरिंग चेंज की है तो ग्राउंड भी हमारा प्रॉपर है। फिर उसके बाजू वाले में भी 5 वोल्ट आना चाहिए मेन, वो भी चेक करेंगे। 6-6.5 वोल्टेज आ रहा है, ओके। तो इसका मतलब है कि वायरिंग ओके है हमारा, सॉकेट का करंट ओके है, करंट का कोई इशू नहीं है। तो जो प्रॉब्लम लग रहा है ये मैप सेंसर इसका लग रहा है, तो ये रिप्लेस करके देखेंगे कि हमारा प्रॉब्लम सॉल्व हुआ है क्या। तो अभी मैं नया मंगाता हूँ और डाल के चेक करेंगे कि हमारा फॉल्ट कोड क्लियर हुआ है क्या। यहाँ पे हम लोगों ने सेंसर खोल के निकाल लिया है और ये सेंसर डैमेज भी है, पहले चिपका के लगाया था। यहाँ पे देख सकते हो, तो चला नहीं है चिपका के। तो हम लोगों ने नया सेंसर इंस्टॉल कर दिया है। यहाँ पे मैंने नया सेंसर डाल दिया है, आप लोग देख सकते हो। और ये हमारा जूना सेंसर है। तो अभी गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। इग्निशन ऑन किया है और अभी इंजन को स्टार्ट करता हूँ। इंजन स्टार्ट किया है और एसी को बंद कर देता हूँ। और इंजन अभी देखेंगे तो स्टेबल हो गया है, इंजन में झटके नहीं है। करंट भी ओके था हमारा, सेंसर का फॉल्ट था, सेंसर डाला है, जूना सेंसर यहाँ पे देख सकते हो। और अभी जो फॉल्ट कोड क्लियर नहीं हो रहा था वो भी चेक करेंगे क्लियर हुआ है क्या। यहाँ पे वो वीडियो को कनेक्ट कर देता हूँ मैं वापस से।
और अभी स्कैनिंग कर लेते हैं। मारुति इंडिया, ओके। इंजन स्टार्ट रखा है, और जो पहले झटके मार रही थी, इंजन पूरा वाइब्रेट हो रहा था, वो नहीं हो रहा है। और फॉल्ट कोड क्लियर नहीं हो रहा था, क्लियर हुआ क्या वो भी देखेंगे। ओल्ड मेन्यू और जाएंगे इको में, इंजन कंट्रोल मॉड्यूल, फिर फॉल्ट कोड। यहाँ पे जो मैनिफोल्ड का फॉल्ट कोड आ रहा था पेंडिंग में, वो भी हिस्ट्री में जा चुका है, तो वो कर देते हैं इसको क्लियर। ओके हो गया, डन हो गया। रीड फॉल्ट कोड नहीं आ रहा है, वापस से रेस करेंगे। रेस करने पे आता था पहले। एसी भी ऑन किया है, एसी पे भी झटके नहीं है, यहाँ पे देख सकते हो। इंजन एकदम स्टेबल है। और फॉल्ट कोड रेस करने पे रिटर्न आ रहा था, वो भी चेक करेंगे आ रहा है क्या। यहाँ पे कोई फॉल्ट कोड नहीं है। तो गाइस, जो प्रॉब्लम था हमारा मैप सेंसर का था, मैप सेंसर हम लोगों ने डाल दिया है, नया डाला है मैंने। दूसरे में प्रॉब्लम था, चिपका के डाला हुआ था, नहीं चल रहा था, वो फॉल्टी था, तो नया डाल दिया है। सो गाइस, फाइनली गाड़ी हमारी रेडी हो गई है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।